नमस्कार। सचिन योगा में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की मैं वीडियो बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सभी के लिए लेकर आया हूं जिनको कफ की समस्या रहती है। देखिए, कफ कैसी भी हो, ड्राई कफ हो, वूपिंग कफ हो, रैटलिंग कफ हो, कैसी भी कफ हो, कफ जो है बहुत भयंकर रूप भी ले लेती है। देखिए, अगर आपको कफिंग की समस्या है, वूपिंग कफिंग की समस्या है या कैसी भी कफिंग की समस्या है, तो उसमें आपका नोज, उसके बाद थ्रोट और उसके बाद लंग्स इफेक्टिव होंगे ही होंगे। आपके ट्रैकिया के अंदर जब म्यूकस इकट्ठा हो जाता है, तब आपको सांस लेने और छोड़ने में दिक्कत होती है, तो आपको खांसी शुरू हो जाती है। देखिए, जब आपको खांसी शुरू होती है या आपको बहुत पुरानी खांसी है, सालों पुरानी खांसी है और कैसी भी खांसी है, पूरे वर्ल्ड के अंदर हर तरह की खांसी का इलाज आपने केले लीजिए, एक केले का पेड़ ले लीजिए, उसको सुखा लीजिए। सुखाने के बाद उसको जला करके जो उसकी राख होती है वो आप रख लीजिए। आधा चम्मच केले के राख और आधा चम्मच शहद, इन दोनों को मिक्स करके दिन में 2 बार ले लीजिए आप। कुछ ही हफ्तों में आपको जितनी भी भयानक खांसी है, कैसी भी खांसी है, पूरे वर्ल्ड के अंदर कितनी भी तरह की खांसी है, सभी कुछ ही हफ्तों में खत्म हो जाएंगी और जड़ से खत्म हो जाएंगी। ये बहुत ही फायदेमंद फार्मूला है आपकी कफिंग को जड़ से खत्म करने के लिए। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मेरी वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो खांसी जैसी भयंकर बीमारियों से, परेशानियों का सामना कर रहे हैं, उनको फ़ायदा मिल सके। मेरा अभियान यही है, प्रयास यही है कि आप सब स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। नमस्कार।